तो हेलो गाइस, हम आ चुके हैं। आज जा रहे हैं वेल्डिंग मारने। आ चुका हूँ मैं आज कान फटी में। आज वेल्डिंग मारने है आ चुकी। देखो गाइस, वेल्डिंग मारना है आज। वेल्डिंग मारना है, दिखा क्या? वेल्डिंग मारेंगे आज अपन भाई। तुमको दिखा दो थोड़ी देर में कैसी वेल्डिंग मारते करके। नहीं आ अपन, बस 2 मिनट रुकना, आता हूँ वापस से। ठीक है, चलो आता हूँ गाइस। देखो गाइस, वेल्डिंग मार रहा हूँ मैं इसमें। कान फट गई। डिग्री देखो, 46 डिग्री धूप। ये हमारी कान फट गई। क्या बात है, तो इसको पूरा वेल्डिंग मारने देखो भाई। कान फट के हाथ में आ गई है। लंबा वेल्डिंग मारना है, लंबा वेल्डिंग। माँ छूटने का विषय है, कुछ नहीं। कान फट गई, कान फट गई, कान फट गई। धूप देखो, धूप 40 डिग्री प्लस 10 डिग्री और गान फट गई। वेल्डर बॉय।